हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम ऑन माय चैनल क्रिएटिव वाइन्स। दोस्तों, मैं हूं मेहरान बलोच और आप देख रहे हैं क्रिएटिव वाइन्स। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है कि बजीज ब्रीडिंग क्यों नहीं करते। बजीज के ब्रीडिंग ना करने की वजूहात क्या हैं, क्यों वो ब्रीडिंग नहीं करते, क्यों वो मैंने अक्सर दोस्तों को सुना है कि वो कहते हैं 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, 6 महीने हो गए, 1 साल हो गया है, लेकिन हमारे बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं कर रहे। तो आज हम उसी मौजू पे बात करेंगे कि आखिरकार बजीज ब्रीडिंग क्यों नहीं करते, या जो दूसरे परिंदे हैं कॉकटेल हो गए या फिशर हो गए, तो वो ब्रीडिंग क्यों नहीं करते आखिर। तो दोस्तों, आज का हमारा यही मौजू है, तो काइंडली वीडियो को स्टेप बाय स्टेप एंड तक फॉलो कीजिएगा ताकि मैं आपको समझा सकूं। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। तो दोस्तों, आज का हमारा मौजू है कि बजीज ब्रीडिंग क्यों नहीं है। दोस्तों, बहुत सी वजूहत होती हैं। अगर आपने पोर्शन बाय पोर्शन रखे हुए हैं तो उसकी भी वजूहत होंगी, और अगर आपने कॉलोनी में रखे हुए हैं तो उसकी भी वजूहत होंगी। तो सबसे पहले तो ये बात आती है कि बर्ड्स खरीदने। अगर आपने कोई मेल पट्ठा लगाया हुआ है या फीमेल बड़ी लगाई हुई है तो लाजमी सी बात है बर्ड्स ब्रीड नहीं करेंगे। अगर आपके बर्ड्स हेल्दी नहीं है, फिट नहीं है, तो भी लाजमी सी बात है बर्ड्स ब्रीड नहीं करेंगे। और सपोज कीजिए आपके पास बर्ड्स भी हेल्दी हैं, फिट भी हैं, दिखने में भी अच्छे हैं, उनकी हर चीज़ सही है, लेकिन फिर भी ब्रीड नहीं कर रहे। अब क्या वजूहत हैं? तो बहुत से लोग तो जो शौक छोड़ देते हैं तो उसकी यही वजह होती है कि बजीज ब्रीडिंग आखिर क्यों नहीं करते। तो दोस्तों, कॉलोनी अगर आपने लगाई हुई है, यानी कि सारे बर्ड्स एक साथ रखे हुए हैं, तो सबसे बड़ा मसला यही होता है कि नया लोग जो बंदा होता है और जो नया सेटअप होता है वो 1 पेयर लेके आता है, 2 पेयर लेके आता है, 3 पेयर लेके आता है, फिर ऐसे करके छोड़ता है और तकरीबन 10-12 पेयर होते हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ 1-2 पेयर ही ब्रीड करते हैं। तो दोस्तों, कॉलोनी लगाने का जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि यही बेस्ट तरीका है कि उसमें पट्ठे छोड़े जाएं। और अब आ गई बात कि अगर पट्ठे नहीं छोड़े हुए, बड़े छोड़े हुए हैं, तो ब्रीड क्यों नहीं करते। तो दोस्तों, अगर आपने बड़े भी छोड़ने हैं कॉलोनी में या पोर्शन बाय पोर्शन में, यानी कि अलग अलग केज में, तो आप ये कर लें कि उसमें जो भी बर्ड खरीदें, बड़े बर्ड खरीदें, अच्छे बर्ड खरीदें, और कोशिश करें कि पेड़ लगा हुआ नहीं हो। किसी घर से, किसी अच्छे बंदे से जाके खरीदें, पेड़ लगा हुआ नहीं हो। 50 रुपये अगर आपसे ज़्यादा लेगा तो चीज़ आपको साफ मिलेगी। मार्केट वाली चीज़ में और घर वाली चीज़ में फ़र्क होता है, ये बात आप याद रखिए। दोस्तों, अगर आपने कहीं अपना सेटअप ऐसी जगह पे बनाया हुआ है जहाँ पे जो है बहुत लोगों का आना जाना है, बहुत जो है बर्ड्स डिस्टर्ब होते हैं, तो लाजमी सी बात है बर्ड्स ब्रीड नहीं करेंगे, क्योंकि बर्ड्स को शुरू में प्राइवेसी चाहिए होती है। अगर आपकी कोई ऐसी जगह है तो आपने देखा होगा कि जाली आती है, हरे कलर की भी आती है, ब्लू कलर की भी आती है, कपड़े की और प्लास्टिक की बनी हुई होती है। अपने केज के आके वो डाल दीजिए ताकि बर्ड्स ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो, उनको प्राइवेसी मिले, चाहे आपके कॉकटेल हो, फिशर हो या कोई भी बर्ड्स हो। तो दोस्तों, कुछ ही हल बता रहा हूँ आपको। एक तो पहले अपने केज को ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे सुबह को धूप आती हो लेकिन उसके बाद चली जाती हो। उसके बाद शेड को ऊपर से कुछ छापरा वगैरह या ऐसे कुछ कवर होना चाहिए, यानी कि डायरेक्ट धूप उस पर नहीं पड़नी चाहिए। और तीसरी बात, अगर सर्दियाँ चल रही हैं तो उनको डायरेक्ट जिस तरफ की हवा चल रही है वो डायरेक्ट हवा नहीं लगनी चाहिए। अगर गर्मियाँ भी चल रही हैं तो उनको डायरेक्ट हवा नहीं लगनी चाहिए। डायरेक्ट हवा से ये होता है, गर्मियों में गर्म हवा होती है, सर्दियों में सर्द हवा होती है, तो बर्ड्स को
बहुत इफेक्ट करती है। उसके बाद दोस्तों इनकी मटकियाँ और जो है स्टिक चौरस होनी चाहिए ताकि उनकी ग्रिप सही हो सके। स्टिक हिलनी नहीं चाहिए। मटकियाँ उनकी अच्छी तरह से रो में लगी होनी चाहिए, 1-1 फीट की फासले पे लगी होनी चाहिए। और अपने बर्ड्स को कैल्शियम, आयोडीन और मल्टीविटामिन यूज़ करवाएं। अगर आपने जानने हैं कि कौन सा कैल्शियम, कौन से मल्टीविटामिन, तो मेरे चैनल के और भी वीडियोज़ हैं, आप डिस्क्रिप्शन में भी लिंक देख सकते हैं, तो उनको फॉलो कीजिए। तो इंशाल्लाह आपको अच्छी से अच्छी वीडियोज़ भी देखने को मिलेंगी और आपको तरीका भी मिलेगा कि कैसे बर्ड्स को ब्रीडिंग करवानी है। तो दोस्तों ये छोटी छोटी सी बातें ध्यान रखने से बर्ड्स अच्छी ब्रीड करेंगे इंशाल्लाह। और आप इनको प्राइवेसी दीजिए। अगर आप नए हैं तो इनको डिस्टर्ब मत कीजिए। इनको तकरीबन 10 फीट दूर से बैठ के देखिए ताकि वो आपसे मानूस हो सकें, आपको जान सकें। और जब भी बर्ड के करीब जाएं तो विसिल किया कीजिए, सीटी बजाएं ताकि वो आपकी सीटी को पहचाने। बोलेंगे तो आपको नहीं पहचानेंगे, लेकिन आप सीटी बजाएंगे, वो आप भले इनसे छुप के भी सीटी बजाएंगे तो ये आपको नोट करेंगे, उस सीटी को, उस आवाज़ को नोट करेंगे। तो ये छोटी छोटी सी बातों पे अमल कीजिए, इंशाल्लाह आपको रिजल्ट मिलेगा। और मुझे फीडबैक दीजिए अपना कमेंट्स में। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।